हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल वंडर वुमनिया। ये आज की रेसिपी शुरू करते हैं। उसके लिए हमें चाहिए एक अदरक का टुकड़ा। उसे हमें अच्छे से धो के छील लेना है। रेसिपी में आज हम आपको बताएंगे सर्दी खांसी जुकाम की असरदार दवाई। हमने सारी अदरक को अच्छे से धुल लिया है और अब हम उसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। आप लोगों को जैसे पता ही है कि ठंड का मौसम शुरू हो चुका है, ऐसे में लोगों को अक्सर सर्दी खांसी जुकाम की बहुत ही शिकायत रहती है। आज की रेसिपी उसी पे है। सारी अदरक को छोटा छोटा कट कर लिया है। अब हम अदरक को एक ग्राइंडिंग जार में डाल के एक फाइन सा पेस्ट बना लेंगे। हमने अदरक का एक फाइन सा पेस्ट बना लिया है। अदरक के पेस्ट को कढ़ाई में डाल के लो फ्लेम पे धीरे धीरे भूनना है। हमें लगभग 5 मिनट तक भूनना है। अदरक अच्छे से भून गई है। अब हम इसमें गुड़ डाल देंगे। हमने गुड़ जो हमारी अदरक थी उससे 2 गुना लिया है। देखते हैं कि गुड़ अदरक में अच्छे से मेल्ट हो गया है और हम इसे अब लो फ्लेम पे धीरे धीरे चलाते रहेंगे। थोड़ी देर इनको पकाने के बाद इसमें डालना है आधा चम्मच काला नमक और 1 चुटकी हल्दी। उसमें डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन, थोड़ा सा सेंधा नमक। हमें उसमें आधा चम्मच घी डालना है। इन सारी चीज़ों को हम डाल के अच्छे से उसमें मिला देंगे। अदरक और गुड़ को अच्छे से पकाना है। बना है कि नहीं इसको आपको चेक करने के लिए चाहिए एक कटोरी में पानी और आप उसमें उसे थोड़ा सा डाल के देखेंगे। में डालने के बाद आप उसे देखेंगे कि अगर ये गोलियां जैसा बन जाता है तो मतलब आपका मिश्रण पूरी तरह से तैयार है। इस स्टेज पे गैस को बंद कर देना है। मिश्रण को ठंडा होने के बाद अब हम उसे एक प्लेट में निकाल के थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देंगे। हमें छोटी छोटी सी गोलियां जैसी बना लेनी है। आप उन्हें चाहे तो गोल या कोई भी शेप दे के बना सकते हैं। इस प्रकार हम सारी गोलियां बना लेंगे। ये पुराने से पुराने सर्दी जुकाम खांसी में असरदारक होती हैं। इस प्रकार हमने सारी गोलियां बना ली हैं। आप इन्हें स्टोर करके किसी भी बर्तन में रख सकते हैं। इनको कभी भी खा सकते हैं। मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल वंडर वुमनिया। थैंक यू।